कई बार हमने देखा है कि हमारे घर में किसी चिड़िया ने घोंसला बना लिया है, या फिर हमने काफी घरों में चिड़िया का घोंसला भी देखा होगा। यह सब देखकर हम सोच में डूब जाते हैं कि ऐसा होना शुभ होता है या अशुभ। अगर आपके घर में किसी चिड़िया ने घोंसला बना लिया तो आपको खुश होना चाहिए। चिड़िया का घर में घोंसला बनाना शुभ माना जाता है। ऐसा माना जाता है घर में चिड़िया घोंसला बना ले तो घर में सुख समृद्धि आती है, परिवार में सुख बना रहता है। इससे आपके घर का वास्तु ठीक हो जाता है। ऐसी और जानकारी के लिए चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।